भगवान दास साहेब आप जी दी सदा ही धन धन सतगुरु सेवा राम साहेब आप जी दी सदा धन धन साहेब संत माता आप जी दी सदा ही ज्योति जोत ना आखिए गुरु महाराज नु याद कर रहे हैं। अज का यह बख्शिश दिहाड़ा साड़ी झोली च पिया है, उन्हां दी कृपा नाल साड़ी झोली च इनाम सिमरन वाधा पै रहा है। जो उपराले सतगुरां ने अपने वकत ते कीते उन्हां नूं असी याद रखिए। अज ए जेड़ियां असी मौजां माण रहे हां, ए जेड़े जोर जोर दे जयकारे बुला रहे हां, ए देन सतगुरु साधु राम साहिब जी दी है। ते इस नाम दियां ए जयकारियां दियां वडियाईयां भी तुसी समझो। ਸਾਡੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੇ ਇਸ ਜੈਕਾਰੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਤੱਕ ਦਿੱਤੀਆਂ ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਹੀਦੀਆਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਿਆਨ ਪਾਇਆ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਲਾਵਟ ਕੀਤੀ, ਉਸਦੇ ਸਦਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਜਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਪਿੱਛੇ। ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਧੂ ਰਾਮ ਜੀ ਦੀ ਇਹ ਮਿਹਨਤ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰਾ ਇਕੱਠ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ। ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਧਰੋਂ ਹੋਈ, ਬੂਟਾ ਭਾਵੇਂ ਸਤਿਗੁਰ ਬਾਲਕ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਲਾਇਆ, ਮਿਹਨਤ ਉਸ ਟਾਈਮ ਵੀ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਪਿਛਲੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਦਿਖਾ ਕੇ, ਪਿਛਲੇ ਜਨਮ ਦੀਆਂ ਯਾਦਾਂ ਦਿਖਾ ਕੇ, ਸਵਪਨ ਦਰਸ਼ਨ ਦੇ ਕੇ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਘਰਾਂ ਅੰਦਰ ਗਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਆਪਣੇ ਸਮੇਂ ਸਮੇਂ ਤੇ। ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਧੂ ਰਾਮ ਜੀ ਨੇ ਉਸੀ ਉਪਰਾਲੇ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ, ਬੱਚਿਓ ਕਿ ਇਤਨੀ ਮਿਹਨਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਲੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਸੀ ਗੁਰਮਤ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਪੂਰਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਰਹੀਏ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ 300 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਸਿੱਖ ਸਥਾਪਨਾ ਹੋਈ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਤੋਂ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਲਗਭਗ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵਰਤਾਰਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਝੁਕਾਵ ਘੱਟ ਸੀ ਤੇ ਗੁਰਮਤ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਘੱਟ ਸੀ, ਸਨਾਤਨ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ੋਰ ਸੀ ਤੇ ਲੋਕ ਉਸਦੇ ਉੱਤੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਇਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਬਾਇਕਾਟ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਆਪਣਾ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਸਨਾਤਨ ਛੱਡ ਕੇ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਲੱਗ ਪਿਆ ਹੈ। ਤੇ ਉੱਥੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਸਨ ਸਨਾਤਨ ਵਾਲੇ, ਉਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝਦੇ ਵੇ ਕਿ ਬਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਵਾਧੇ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੈ। ਇਸ ਪ੍ਰਚਾਰ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਲਾਦਰੀ ਨੇ ਵੱਖਰਾ ਕਰ ਲੈਣਾ ਤੇ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਣਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖਾਂ ਸੁੱਖਾਂ ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਵੀ ਛੋੜਦੇ ਸਨ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਸਨ ਤੇ ਜਦੋਂ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਤੇ ਲੋਕ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਵੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਸਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਝਗੜਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਦਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮੇਂ ਸਿੱਧਾ ਕਰੇਗਾ। ਤੇ ਉਹ ਰਸਤਾ ਬਦਲ ਦਿੰਦੇ ਸਨ ਆਪਣਾ, ਜਿਸ ਜਦੋਂ ਰਸਤੇ ਜਾਮਨ ਤੇ ਲੋਕ ਮੰਜੀਆਂ ਉਡਾ ਕੇ ਗਲੀਆਂ ਬੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋਏ। ਸਤਿਗੁਰ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸਾਧੂ ਰਾਮ ਜੀ ਲੰਬਾ ਰਸਤਾ ਲੈ ਲਓ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਲੰਬਾ ਰਸਤਾ ਲੈ ਲਓ, ਉਹ ਦੂਜੀ ਗਲੀ ਤੋਂ ਹੋਰ ਤੀਸਰੀ ਗਲੀ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਟਾਈਮ ਰਸਤਾ ਮਿਲਦਾ ਲੰਬਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਦੇ ਕਾਰੇ ਸਵਾਰਦੇ, ਆਪਣੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰਕੇ ਚੱਲਦੇ, ਸੰਗਤਾਂ ਵੀ ਨਾਲ ਚੱਲਦੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ, ਕਿ ਉਹ ਇਹ ਨਾ ਸਮਝੇ ਜਿਹੜਾ ਸਰੀਰ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਵਾਂ। ਤੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਗੁਰਭਾਈਆਂ ਦੀ ਵੀ ਮਹੱਤਤਾ ਦੱਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰਭਾਈ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਹੋਈਏ,
साढ़े गुरपाइया का प्यार एक होवे ते बेशक कोई दुनिया मुखालफत करे ते अपने आप नू कला ना समझे, ये समझे कि मेरे नाल मेरे गुरपाई ने, ते ताही ते असी बार बार एको गल कहने आ, एक पिता एक सके हम बारिक, ते वो साड़ा पिता साड़े सिर ते सदा हाथ रखिया वे है, समय समय ते मालक सतगुर भगवान दास साहब जी, सतगुर सेवा राम जी, संत माता जी ने साड़े नू यही सिखाया, यही जोड़िया कि भई गुरपाइया दी कदर करो, गुरपुरब आवन ते एक गल आखन बचियो, गुरपाई ते आंदे ने कुछ साधारण ना समझना, जेड़ा गुरपुरब मनाण आंदा है गुरपाई ओदा मान सत्कार होवे, ओदे विच क्योंकि ओ सतगुरां दा गुरपुरब मनाण आ रहा है, तुहाड़े कोल नहीं आ रहा, उस तरह मेल जोल भावे साड़ा सारे संगतां दा होंदा है, लेकिन वह कहंदे सन कि यह जेड़ा पुरब मनाण आ रहा सतगुरां दा आ रहा है, ते एदा इतना सत्कार होवे, इतना सत्कार होवे जे ओदे मन च भी तुहाड़े वास्ते प्यार उठे, ते तुहाड़ा भी वह सत्कार करे, ते ओनू भी यह पता होवे मैं जिथे गया उथे दियां संगतां ने मेरे नाल कितना प्यार कीता है, कितना माण बख्शे, जो ते मन च भी आवे कि मैं एक परिवार वांगण उथे गया, ते नाले यह समझो कि जेड़ा आया वो सतगुरां दा रूप है, ओदे विच तुसी निगाह मार के वेखो ते तुहानू सतगुरां दा रूप होएगा, ओदी सेवा करो, ये हुण अज सतगुर साधु राम साहब जी दियां मेहनतां ये दिन दिहाड़े मनाए जा रहे ने, अगों आने वाले समय सतगुर भगवान दास साहब जी दे भी पुरब आने ने, ओदे विच भी वच चढ़ के संगतां नू समझावणियां दित्तियां सन, ते महाराष्ट्र दियां संगतां वास्ते भी पता चलिया कि उथे भी करोना बहुत फैलिया है, ते संगतां नू जिस तरह सहूलियत होवे उस सहूलियत नाल पुरब मनावन, जरूरी नहीं कि अगर वो संगम नहर नहीं पहुंच सकते ते अपने अपने घरां विच एक कमरा बना के सतगुरां दा स्वरूप उथे सजा के आने वाले प्रोग्रामां नू उस कमरे नू चार दिन लई बाबा डेरा समझ लिता जावे, अपनी ओही जो असी कपड़े पाने आ, बाबे डेरे जाने आ, उसी वेशभूषा अंदर सतगुरां दे स्वरूप अगे बहिए, उस कमरे नू सुचा ते साफ चार दिन वास्ते रखिए, ते एक नाल समझावनी थोड़ा जिहा परिवर्तन किया गया है, जेड़ा ये पुरब आ रहा है कि इस हालात नू वेखदे हुए कि प्रोग्राम नू थोड़ा जिहा सीमित कर लिता जावे, प्रोग्राम सारे दिन मनाए जावन लेकिन पुरब सीमित कर लिता जावे, ते जेड़ी सतगुर दी सतगुरां दा डेरा साहब हापुड़ हैगा स्थापना दिवस ओनू मुख रख दे वे ऐतकी सिर्फ इसी साल वास्ते, सदा वास्ते नहीं, गुरु महाराज अगो सुख वरतावे इस साल वास्ते, जेड़ा पाठ असी 3 तरीक सवेरे रखते सां ओनू 3 तरीक शाम नू रखांगे, शाम दे टाइम रखांगे, वह भी तुहानू अनाउंस हो जाएगा, सामने आ जाएगा, 3 तरीक शाम तो प्रोग्राम शुरू होणगे, ते 5 तरीक शाम नू 5 बजे उसकी भोग पेगा अखंड पाठ साहब का, शाम नू 4 तो 5 वरनी का प्रोग्राम रखिया, तो उपरंत 5 बजे पाठ साहब भोग पावांगे, ते स्थापना दिवस के निमित 2 घंटे कीर्तन करके अंदाजा 7:30-8 तक समाप्ति करके 15 मिनट का विचकार विश्राम करके फिर 8 बजे सतगुरां दे ज्योति जोत गुरपुरब दी नाल ही तैयारी हो जाएगी, जड़ा असी 4 तरीक शाम नू जांदे सां वो 5 तरीक शाम नू हो गया, 1 दिन का फर्क पै गया, ते संगतां ने किथे टीवी ते किसी कोल प्रोग्राम ना आवे, उन्होंने 5 तरीक शाम तो शुरू करना है, या जिस तरह उन्हीं रिकॉर्डिंग वाले सुझाव समझणगे 5 तरीक शाम नू या 6 तरीक अमृत वेले तो जो होएगी, इस चीज नू सारे आप ध्यान देना, कृपा करो गुरु महाराज कोलों अज दा ये मंग मंगिए सच्चे पातशाह, ये जिहड़ी नाम आपने भंडारा खोलिया ये साड़ी झोली च पवे, ये जिहड़े 3 दिन इहदे च वध चढ़ के अगों आने वाले दिनां च भी आप दी भंडारा खुलिया होवे ते संगतां दी झोली च पवे, सारा साल नहीं होया आप जी ऐसी बख्शिश कर दे हो कि ये 3 दिन
ये जड़े आपने 5 6 7 बख्शे ने इना दिना च अपने चरणा नाल जोड़ के रखो, साढ़े ओगण ना चितारो, अपने चरणा नाल जोड़ो ते अगो समत बख्शो, वध चढ़ के साड़ियां हाजरियां लो ते संगत विच प्यार बख्शो ते माता जी का जड़ा उपदेश। आप जी सब नू पता है कि दास की सेहत इतनी चंगी नहीं है, लेकिन माता जी की गल बार बार चेते आंदी है कि सात संगत मेरे खंभ ने ते ए जड़ी उच्ची उड़ान है आप दे उत्ते निर्भर, आप खंभ हो साडे, ए जड़े इतने वड़े प्रोग्राम होने आप सात संगत ने मिलके सहयोग करना है ते उना खंभा ते सारी कितना भी वड़ा प्रोग्राम होवे हो जाएगा। दास नाल भी सारी संगत नू दो हाथ जोड़ के बेनती करांगा उसी तरह सहयोग करना, ये जेड़े आने वाले प्रोग्राम उन्होंने सात संगत की भी भली प्रकार सेवा हो सके, सतगुरां दा जस भी वध चढ़ के गाइए ते झोलियां परवाइए, कृपा करन इतनी एक हाजरी परवान ते ओ सतगुरु साधु राम साहब जी दे जेड़े वचन जेड़ी मेहनत है ये सिखावट सानू आई ते शुरू तो है लेकिन प्रतख जड़ी हुई सामने आके सतगुर साधु राम साहब जी की साखियां तो हुई कि सतगुरां ने साडे वास्ते कितनियां मेहनत कीतियां ते साडा फर्ज बनता है कि असि उस मेहनत नू कदे जीवन च ना भुलीए, अगर साडे वड्डिया ने सुनिया ते अपने आन वालियां पुश्तां नू भी समझाइए कि बच्चो ये जड़ी चीज है कितनी मेहनत नाल मिली है तुहाडे कोल, अगर झोली च पई है ते सतगुरां दी बख्शिश नाल पई है, कृपा नाल पई है, ये तुहानू पक्की पकाई जड़ी मिल रही है इहदे वास्ते कितनी मेहनत करनी पई है, अपने मालकां दा शुकराना जितना हो सकदा उतना करिए कि इस गुरसिखी जिहड़े गुरसिख हन उहनां दे घर ही साडा जन्म होया ते सिद्धी राह सानू मिली ते ओह सतगुरां दी ओढ़, दुनिया वेखो किथे किथे भटक रही है, सानू गुरु महाराज ने किस तरह ढक के रखिया और अज तक ढकिया हुआ है, इतना औखा वेला आया तामी सारे अपने अपने घर अपने मालक नू याद कर रहे हैं, ये बख्शिशा हुण आने वाले समय जिहड़ा मौका मिलिया है उहदे च भी गुरु कोलो बख्शिशा मंगनियां कि इस दुख तो छोट करो, आप सारी सृष्टि का भला मंगते हुए क्योंकि सतगुरां ने उपदेश दिता है सानू, इस गल नू असीं बार बार क्यों दोहराने कि यह साडे तारिया जहान जिहड़ा है ना ये सिर्फ एक साडे वास्ते नहीं है, ये तो सतगुरां ने सानू कवच दिता है सानू रक्षा करने वास्ते, कदे आप जी ने साखियां सुनिया होनियां कृष्ण भगवान वक्त करण कोल कवच सी तो सिर्फ करण कोल सी कवच, वो कितनी महान हस्ती सी, लेकिन एक कवच देखो सतगुरां ने सानू सारी संगत वास्ते दिता कि तारिया जहान लिया अभिमान जिन्नी दर्शन पाया जिन्नी तुद नू तन किया तिन जम नेड़ ना आया, जिहड़ा इहनू जम जपेगा मन करके ओहदे नेड़े जम नहीं आणगे दुख नहीं आणगे, ए सतगुरां दे वचन याद रखना इन्हां दुखां तो छुटकारा होएगा और जितना असीं जपांगे ये जिहड़ा सृष्टि दे दुख आया इस तो भी बचाव साडा नहीं होएगा पूरी सृष्टि दा, क्योंकि सतगुरां ने कहा कि तारिया जहान, बार बार कहना कि जान दा मतलब समझो पूरा यूनिवर्स पूरी दुनिया पूरा वर्ल्ड, ते इस टाइम इस पूरी दुनिया ते औखा वेला आया ते पूरी मानवता वास्ते भला मंगदे वे ए बख्शिश सारे मिल के उथे इतने गुरु उपदेश करांगे कि ए भी दुख दूर भजेगा, गुरु कृपा करे इतनी एक हाजरियां प्रवान करो, फुला चुका दी क्षमा करना, दास दे ओगण ना चितारना, कृपा करना आप जी को इतना मंगदे वे इतनिया हाजरियां प्रवान करो, फुला चुका दी क्षमा अंतन सतगुरु साधु राम साहेब पाक जी दी सदा ही अंतन सतगुरु भगवान दास साहेब आप जी दी सदा ही अंतन सतगुरु सेवा राम साहेब पाक जी दी सदा ही संतन साहेब संत माता जी आप जी नु कोट कोट नमस्कार।